जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक है। तो दोस्तों, आज मेरे सामने एक फाल्ट आया है। ये है विंडो एसी। तो इसमें से जो है ना बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। जब इसको ऑन करते थे ना तो इसके अंदर से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। एक तो ये गंदा बहुत था। इसकी सर्विस की है हमने। देखें अभी कितना साफ़ हो गया, क्लीन हो गया। इसकी सर्विस की है, साफ़ करके इसको अपनी शॉप पे लाया हूँ। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत ज़्यादा साउंड करता है। अब साउंड क्यों करता है? क्योंकि ये होता है इसके अंदर, इसका ये जो है एक ग्रिल है जिसके अंदर ये फिट होता है। तो अगर कहीं से ज़रा सी भी लूजिंग होती है तो ये आवाज़ करने लग जाता है। तो कस्टमर ने हमें कॉल की, बोलते हैं 3 से 4 मैकेनिक आए, टेक्नीशियन आए। तो उन्होंने जो है चेक किया इसको, तो बोला है जी कंप्रेसर का मसला है, कंप्रेसर में से आवाज़ आ रही है, तो इसका जो है कंप्रेसर चेंज होगा। तो कोई आया, किसी ने कहा है जी इसको लेके जाना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। हर किसी टेक्नीशियन की अपनी एक वो है राय कि हो सकता है कि क्या मसला है क्या नहीं है। फिर उस कस्टमर ने हमें कॉल की। तो मैं जब यहाँ पे गया तो मैंने चेक किया इसको। चेक करने के बाद मैंने एक एक चीज़ चेक की कि कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो जैसे मैंने इसको थोड़ा बाहर निकाला तो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि इसमें मसला क्या है जिसकी वजह से ये साउंड आ रहा है। जिसकी वजह से ये साउंड आ रहा है मैं आपको ये दिखाऊंगा कि ये क्यों साउंड आ रहा है। आपको ये दिखाता हूँ मैं। ये आप देखें कि ये जो कंप्रेसर है, ये कंप्रेसर लाजमी जो है ना तकरीबन ये इतना उठा हुआ होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए। ये नीचे बेस के साथ टच नहीं होना चाहिए। जब ये बेस के साथ टच होगा ना तो साफ जाहिर सी बात है बॉडी वाइब्रेट होगी, साउंड ज़्यादा आएगा। जब साउंड ज़्यादा आएगा तो कस्टमर डिस्टर्ब होगा, रात को नींद भी सुकून से नहीं आएगी। तो इसके साथ हम करेंगे क्या? इसके साथ करेंगे ये कि इसको जो है पहले नंबर पे तो ये कर सकते हैं कि इसको हम लोग निकाल के फिर जो है ना इसको सेट कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे ये है कि अगर हम इसको निकालेंगे तो मसला ये होगा कि इसकी गैस जो है ना वो निकालनी पड़ेगी। तो हमने जो है गैस भी नहीं निकालनी और इसको सेट भी करना है। तो हम करेंगे क्या, हम इसको खोलेंगे, इसको ऊपर करेंगे। तो ये जो है ये है रबड़ जो इसकी नीचे साउंड के लिए जो लगाई गई है, कंप्रेसर के नीचे जो लगती है, हर कंप्रेसर के नीचे लगती है। बाज़-औक़ात ये ख़राब हो जाती है। जब ये ख़राब होती है तो साफ जाहिर है ये जब नीचे टच होगा, ये बॉडी के साथ कंप्रेसर टच होगा, ये वाइब्रेट करता है बहुत ज़्यादा, तो उसकी वजह से साउंड आता है। तो हम ये करेंगे कि ये जो रबड़ है ये वाली, इसको हम लोग लगाएंगे यहाँ पे। इसको हम लोग निकालेंगे, कंप्रेसर को थोड़ा ऊपर करेंगे और इसको लगाएंगे यहाँ पे चारों तरफ से, तीनों तरफ से। एक यहाँ लगेगा, एक यहाँ लगेगा। एक मैंने ये नट खोल ली है और दूसरा ये इस तरफ ये इसका नट लगा हुआ है, ये खोलूँगा। उसके बाद ये यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है जी।